अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं हमज़ा और आप देख रहे हैं हमज़ा ऑटो टेक्नीशियन। आज हमारे पास गाड़ी है टोयोटा अवेंजा है, 2015 मॉडल है। गाड़ी में जो मसला आ रहा है आप देख सकते हैं कि गाड़ी जो है ना चाबी स्विच के साथ स्टार्ट नहीं हो रही, सलफ ही नहीं गाड़ी जो है ना ले रही, सलफ नहीं मार रही गाड़ी। तो इसमें जो मसला आ रहा है ये आप देख सकते हैं, ये सामने इसकी स्क्रीन है। इसमें जो यहाँ पे अभी गाड़ी पार्किंग में पी पे है, तो यहाँ पे जो है ना पी शो करना चाहिए, जो कि नहीं शो कर रहा। और जैसी गाड़ी को मैं आर पे करता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आर जो है शो हो रहा है, और मैं एन पे करता हूँ तो एन शो नहीं होता और डी शो हो रहा है। तो उस दोबारा पी पे की है तो जो है ना पी जो है शो नहीं हो रहा। तो कोई भी ऑटोमेटिक गाड़ी है उसने जो है ना स्टार्ट जो है पी और एन पे होना होता है। तो इसमें पी और एन का जो है ना पॉइंट काम ही नहीं कर रहा, इस वजह से जो है ना गाड़ी सलफ नहीं मार रही। तो हम जो है ना इसका स्कैन करके जो है चेक कर लेते हैं कि स्कैनिंग में कोई कोड आता है इसका। तो एक बार फुल जो है स्कैन हो जाए तो चेक करते हैं। तो फुल गाड़ी स्कैन हो चुकी है, सिर्फ कोड जो है गियर के अंदर ही आ रहा है, ट्रांसमिशन के अंदर। और ट्रांसमिशन के अंदर कोड जो आ रहा है शिफ्ट पोजीशन स्विच का जो है ना कोड आ रहा है। मतलब कि इसके जो गियर लीवर जो इसका PRND वाला स्विच होता है, शिफ्टर जो होता है, रेंज सेंसर भी इसको बोलते हैं, गियर के ऊपर लगा होता है गाड़ी के जो है ना, नीचे गियर पे लगा होएगा। इसको चेक करते हैं सेंसर को खोल के, और उसके करंट वगैरह भी चेक करते हैं। करंट का तो मुझे मसला नहीं लग रहा, सेंसर का ही लग रहा है, तो खोल के चेक कर लेते हैं इसको। तो ये जो है ना इसका सिलेक्टर स्विच लगा हुआ है जहाँ पे ये गियर वाली केबल लगी होती है। ये इसका ग्रिप है, खोल लेते हैं इसको। तो मुश्किल नहीं है, आसान से ही है। 10 का ये बोल्ट लगा हुआ है, और ऊपर एक 12 का, और पिछली साइड पे एक 12 का। तो 12 के बोल्ट हैं और एक 10 का। उसको बाहर निकालते हैं, चेक करते हैं बाहर निकाल के क्या मसला है। तो कस्टमर से जो है ना हमने ये स्विच मंगा लिया, इसका सिलेक्टर स्विच नया, बिल्कुल ब्रांड न्यू स्विच मंगाया। तो इसको फिटिंग करके चेक करते हैं। इसके करंट वगैरह भी मैंने चेक कर लिए थे, ठीक है। इसके करंटों में जो है ग्रिप में जो आता है ना, वायरिंग से जो इसका ग्रिप आ रहा है, उसमें एक चाबी स्विच का करंट है और एक ग्राउंड है बस, और उसमें कोई भी जो है ना ऐसा करंट नहीं है इसके अलावा। तो इसको फिटिंग करते हैं, चेक करते हैं गाड़ी को स्टार्ट करके। तो फिटिंग हमारी कंप्लीट हो गई है। तो ये भी आप देख सकते हैं स्विच ऑन किया, और ये यहाँ पे पी की जो है ना पार्किंग में शो हो गया। अभी जो है ना गाड़ी पार्किंग में है और पी शो हो गया। तो गाड़ी को स्टार्ट करते हैं, सलर मारते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी भी जो है स्टार्ट हो गई है। सिर्फ उस सिलेक्टर स्विच का मसला था, और उसके अलावा जो है कोई भी मसला नहीं है। तो बाकी जो है अभी इसका कोड भी चला गया होएगा। तो कोड भी आप देख सकते हैं, ट्रांसमिशन में कोई कोड नहीं आ रहा, पास है, नो फॉल्ट कोड है। ओके दोस्तों, वीडियो पसंद आए लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफिज़।